बच्चे, खा लो मिर्ची। आलू खाना, ये लो खाओ ना। क्यों गुच्छे में है, क्यों गुच्छे में है? मिट्टू नाराज है, बहुत दिनों बाद आया है आज मिलने के लिए, बहुत नाराज चल रहा है। मिर्ची नहीं खाया, क्या खाना है? खा लो खा लो खा लो खा लो खा लो। तो बहुत मुश्किल से मिट्टू ने मिर्ची खा ली है। नाराजगी दूर हो रही है हमारी इसकी, लेकिन ज्यादा नहीं, थोड़ी थोड़ी। खा लो ना, खा लो ना।